गाइस मैं छोटू बाइक पैन खजूली से। ये मेरे पास ग्लैमर एक्सटेक BS6 सफाई वाली बाइक है। और बात करें यहाँ पे बाइक अभी मात्र 26 से 27 हज़ार किलोमीटर चला हुआ है। बाइक का इंजन का ऐसा कंडीशन है क्या है आप लोग को बताएं। देखिए अभी बाइक को हम स्टार्ट किया, इंजन से खब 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 का एक अजीब सा साउंड आ रहा है। थोड़ा आप लोग हम साउंड सुना रहे हैं। इंजन से किस तरह से खब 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 का नॉइज आ रहा है। अगर आप लोग के बाइक में इस तरह से नॉइज आ रहा है, सबसे फर्स्ट इंजन ऑयल चेकअप करना है, या फिर बाइक व्हाइट स्मोक देगा तो भी ऐसा साउंड है। लेकिन इस बाइक के अंदर ना व्हाइट स्मोक का प्रॉब्लम है, नहीं बाइक से इंजन ऑयल कम रहा है। अब आप लोग सोच रहे हैं ऐसा साउंड क्यों आ रहा है। ये जो साउंड आ रहा है ये बाइक का टाइमिंग चेन का साउंड है। टाइमिंग चेन ज्यादातर देख रहे हैं ग्लैमर खारा इंजन जो बाइक है इसमें टाइमिंग चेन बार बार खराब होता है, यानी कि 20,000 25,000 किलोमीटर जाते जाते बाइक का टाइमिंग चेन जो है फूक जाता है। तब इस बाइक का टाइमिंग चेन फूक गया है, टाइमिंग चेन का खराब हो गया है। टाइमिंग चेन का एडजस्टर है, जैसे जैसे टाइमिंग चेन ढीला होता है वैसे वैसे एडजस्टर ऑटोमेटिक टाइट करते रहते हैं। लेकिन एडजस्टिंग एक समय जाके एडजस्टिंग लास्ट कर जाता है, टाइमिंग चेन काफी ढीला हो जाता है, उसके बाद तो टाइट होगा नहीं, तो उस टाइम टाइमिंग चेन हमें नया रिप्लेस करना पड़ेगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। तो गाइस अभी देखिए ग्लैमर का हम टैपर ढक्कन को ओपन कर लिए, ऊपर वाला टाइमिंग स्पॉकेट कवर है इसको ओपन कर लिया, मैग्नेट कवर ओपन कर लिया, मैग्नेट ओपन कर लिया। और यही हमारा टाइमिंग चेन। टाइमिंग चेन तो अभी उतना ढीला नहीं लग रहा है, लेकिन भाई टाइमिंग चेन का आप देखे थे अजीब सा साउंड था। और ये हीरो का ग्लैमर सभी मॉडल बाइक में है, टाइमिंग चेन ढीला नहीं होते हुए भी लगते रहता है कि टाइमिंग चेन भाई ढीला, और टाइमिंग चेन से आते रहता है काफी ज्यादा घर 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 का नॉइज। चलिए एक बार पहले हम अब टेंशनर ओपन करके देखते हैं कि भाई टाइमिंग चेन का इतना सीन कैसे आते रहता है हीरो ग्लैमर बाइक में। देखिए इधर गजब है भाई। देखिए अभी एडजस्टर इतना ढीला बाहर है, फिर भी टाइमिंग चेंज आ रहा था खब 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 का नॉइज। गजब भाई, हीरो के बाइक में क्या सीन रहता है मुझे तो पता नहीं चल पाता है भाई। हीरो का खरा इंजन में 80% बाइक में देखते हैं कि टाइमिंग चेन का साउंड आ जाता है। तो अभी इस बाइक का देखिए टेंशनर अभी इतना ज़्यादा ढीला है, देखे थे आप, देखिए अभी इसको ये कर रहे हैं तो भी अभी देखिए अभी टाइमिंग चेन टाइट है। ढीला रहेगा तो इस तरह ढीला रहेगा, लेकिन भाई ढीला नहीं लग रहा है टाइमिंग चेन, फिर भी टाइमिंग चेन से काफ़ी ज़्यादा आ रहा था। देखिए ढीला रहेगा तो इस तरह ढीला रहेगा, टाइमिंग चेन से फिर भी आ रहा था साउंड। अब देखिए टेंशनर इतना बाहर है। और देखते हैं नया टाइमिंग चेन इंस्टॉल करने के बाद इसका रिजल्ट क्या आता है। टाइमिंग चेन ढीला नहीं रहता और फिर भी साउंड आता है, या हीरो का कुछ लास्टिंग यही है। ये रहा हमारा टाइमिंग चेन, यानी केम चेन आ गया खुल के भाई बाहर। और देखिए प्लेटिना मॉडल का लगा, एक मॉडल में रहता है 3 लिंक वाला टाइमिंग चेन, इसमें सिंगल लिंक वाला टाइमिंग चेन है। रिप्लेस कर दिया सर्विस सेंटर भाई, सेम डेट में लाए थे तो 120 रुपये का टाइमिंग चेन है। पार्ट नंबर तो नहीं दिखा सकते क्योंकि पार्ट नंबर इसका घिस चुका ऑलरेडी। ग्लैमर में भी कई मॉडल का टाइमिंग चेन है, ग्लैमर एक्सटेक में कुछ इस तरह का टाइमिंग चेन है। ये पूरा टाइमिंग चेन एक जैसे, लेकिन एक जगह टाइमिंग चेन का जो लिंक का कलर है वो अलग है, तो जो लिंक का कलर अलग है। और टाइमिंग स्पॉकेट पे यहाँ पे देखिए पंच क्या होती है, पंच वालों का आपको इस सेंटर करके टाइमिंग सेटिंग करना है, इससे टाइमिंग चेन जल्दी ढीला नहीं होगा, टाइमिंग चेन आपके बाइक का जल्दी खराब नहीं होगा। चलिए फटाफट हम बाइक का टाइमिंग चेन को कर लेते हैं इंस्टॉल। टाइमिंग चेन इंस्टॉल करने के लिए टाइमिंग को हमने परफेक्ट सेंटर कर लिया। यहाँ पे करेंग को देखिए, करेंग को कुछ इस तरह से मूव करके करेंग में जो कट जो लगा है मैग्नेट चाबी लगा है इसको हमने इस सेंटर में कर लिया है, जिससे हमारा पिस्टन टॉप में आ गया है। और दूसरा ये पोजीशन जो है टाइमिंग स्पॉकेट में पिंच का उसको रखना है आपको सिंपल सी बोल्ट के सेंटर में। कैसे टाइमिंग सेटिंग करना है वो भी आपको दिखाएंगे इसी वीडियो के अंदर। क्या बात कर ले, टाइमिंग पार्ट अभी परफेक्ट सही है। चलिए इसको हम कुछ इस तरह से यहाँ पे इंस्टॉल कर देते हैं अभी। तो गाइस देखिए टाइमिंग को हम परफेक्ट सेटिंग कर लिए, करेंग को हमने मूव करके इस सेंटर में कर दिया, करेंग हमारा अभी टॉप पोजीशन में है। मैग्नेट चाबी कुछ इस सेंटर में कर ले, पिस्टन हमारा टॉप में है, टॉप में आ गया पिस्टन। उसके बाद हमने टाइमिंग को सेटिंग किया है। टाइमिंग यहाँ पे देखिए शायद कैमरा में दिख रहा है, टाइमिंग चेन का एक कड़ी जो है वो अलग डिफरेंट में है। और यहाँ पे देखिए एक पिंच किया हुआ है टाइमिंग स्पॉकेट में, इसको टाइमिंग कड़ी का एक लिंक है उसको, और ये बोल्ट को, इस तीनों का आपको एक सेंटर करना है, जिससे हमारा कैम परफेक्ट सेंटर में हो जाएगा, टाइमिंग हमारा परफेक्ट हो जाएगा। अब इन दोनों बोल्ट को टाइट करना है। कभी भी बाइक का टाइमिंग चेन जो रिप्लेस करते हैं उस टाइम आपको एक चीज़ ध्यान रखना है कि दोनों टाइमिंग पैड परफेक्ट अच्छा से चेकअप करना है। टाइमिंग पैड आपका खराब नहीं होना चाहिए, टाइमिंग पैड खराब रहेगा तो भी टाइमिंग चेन से बार बार साउंड आएगा। दूसरा मेथड, हेड तक परफेक्ट इंजन ऑयल आ रहा है या नहीं वो भी आपको चेकअप करना है। दोनों टैपेट को चेकअप करना है अच्छा से। इनलेट टैपेट में 0.08 mm का गैप दीजिए, एग्जॉस्ट टैपेट में 0.12 mm का गैप दीजिए, इससे आपका भाल्व से जल्दी टिक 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 टैपर से साउंड नहीं। अभी देखिए टैपर इसका में टेस्टिंग है, टैपर परफेक्ट से है, सिर्फ इस बाइक में टाइमिंग चेन से साउंड आ रहा था। टाइमिंग चेन अभी रिप्लेस कर दिए, वो भी टाइमिंग चेन टाइट था तो भी टाइमिंग चेन से साउंड आ रहा था। अब नया टाइमिंग चेन डालने के बाद
इसका देखते हैं कि रिजल्ट क्या आता है। चलिए फटाफट से टेंशनर उन सर सेटिंग करते हैं, सभी पार्ट को अच्छा से पैकिंग करते हैं। उसके जस्ट बाद बाइक के अंदर नया इंजन ऑयल एंड नया इंजन ऑयल का फिल्टर रिप्लेस करेंगे और बाइक को स्टार्ट करके आप लोग को साउंड सुनाएंगे। तो आप लोग वीडियो में अंत तक मेरी और चैनल पर नए तो भाई सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि देखिए टाइमिंग चेन टाइट होने के बाद भी ग्लैमर एक्स टेक बाइक से टाइमिंग चेन से साउंड आ रहा था, बस सोचने वाली बात है। जबकि टाइमिंग चेन का टेंशनर भी सही था, फिर भी टाइमिंग चेन से झरझर का साउंड आ रहा था। अभी यहाँ पे देखिए सभी पार्ट को सेटिंग कर लिया। अभी एडजस्टर इतना बाहर है भाई, नया डालने का, पुराना में इसके आधे बाहर था, नया में इतना बाहर है। बिल्कुल 0-0 पोजीशन पर टाइमिंग चेन है आधा, यानी कि एक तरह से समझ लीजिए मोट भाषा में तो आधा टाइमिंग चेन ढीला हुआ, टाइमिंग चेन से साउंड आना स्टार्ट हो गया। उस टाइम आपको नया टाइमिंग चेन डालना ही पड़ेगा। अभी ब्रांड न्यू टाइमिंग चेन डाले। अब एडजस्टर के बोल्ट को ढीला करके फटाफट से करते हैं टाइट। उसके जस्ट बाद देखते हैं बाइक को स्टार्ट करके क्या रिजल्ट आता है। और उसका कलर अलग है, जो पॉइंट बाहर था उसका कलर अलग है, फिर भी टाइमिंग चेन तो बाइक का जो टाइमिंग चेन का काम था वो मेरा फाइनल हो चुका है कंप्लीट। टाइमिंग चेन हमने नया डाल दिया। टाइमिंग का जो टेंशनर है एडजस्टर इसको हम नया डाल दिए, जो कि 278 रुपया का हीरो का जेन्युइन मिला है। साथ ही इसके अंदर हमने नया मैग्नेट गैस की डाल के मैग्नेट कवर को सेटिंग कर दिया है। टैपर्ड कवर सेटिंग कर दिया, टैपर्ड हमने प्रॉपर सेटिंग कर दिया। मोटोल कंपनी का 3100 गोल्ड इंजन ऑयल यूज किया, जो 20W40 है। फटाफट से बाइक को इंजन को करते हैं स्टार्ट, इग्निशन ऑन और सेल्फ को दबा रहे हैं। देखिए बाइक हमारा फाइनल एक सेल्फ में स्टार्ट हो गया और बाइक का इंजन का साउंड बिल्कुल नया जैसा हो गया। अब आप लोग बताइए कि आधा टाइमिंग चेन ढीला होने के बाद ही ग्लैमर का टाइमिंग चेन खराब हो जाता है, पूरा ढीला भी नहीं होता और टाइमिंग चेन से साउंड आ जाता है। अब थोड़ा आप लोग साउंड सुन लीजिए ग्लैमर बाइक का। देख लिया अब टाइमिंग चेन से बिल्कुल भी इंजन से झरझर कट का नॉइज नहीं आ रहा है। अगर आप लोग की बाइक में इंजन से झरझर का साउंड आ रहा है तो आप समझ जाए कि बाइक का टाइमिंग चेन खराब हो गया। टाइमिंग चेन चाहे ढीला है चाहे नहीं है, कोई डिफरेंट नहीं। जो कि पुराना वाला भी टेंशनर जो है ऑटो वर्क कर ही रहा था, लेकिन उसको हमने जब भी हम कोई भी बाइक में टाइमिंग चेन नया डालते तो उसका टेंशनर में जरूर रिप्लेस कर देते। दोनों एक साथ नया डालने से जल्दी टाइमिंग चेन से साउंड नहीं आता है। अब आप लोग फटाफट से हमें कमेंट करके बताइए क्या पास में ग्लैमर बाइक और टाइमिंग चेन से कितना किलोमीटर पे साउंड आया और उसको कब रिप्लेस किया। फटाफट से हमें कमेंट कीजिए और चैनल पे नया तो सब्सक्राइब कीजिए। और टाइमिंग चेन के रिलेटिव कोई भी इंक्वायरी है तो कुछ पूछना चाहते हैं कमेंट करके पूछ सकते हैं, और उसका डिटेल वीडियो और भी कुछ चाहिए तो वो भी हमको कमेंट करके पूछ सकते हैं। तब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर से हम आप लोग के साथ नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग, टेक केयर।